मिठू क्या खा रहे हो आप? कस्टर्ड खा रहे हो? मजे क्या? बहुत ज्यादा। वो हमारी तरफ देखना पसंद नहीं कर रहा। मिठू मजा आ रहा है? देखो साइड गंदी करती है। तो गंदी वो साफ भी करके दिखाएगा। अभी देखना आपके बेड के साथ बेडशीट के साथ वो वो देखो, साफ करेगा, साफ वो नहीं टिश्यू से करेगा। हाँ पूरा अंदर फ्रूट्स वगैरह पूरा एंजॉयमेंट हो रही है। आम बात तो नहीं तो है। अभी भी खा रहे हैं। स्ट्रॉबेरी भी है। वो थोड़ा सा आगे करे ना और ज्यादा पड़ी हुई। हाँ मिठू खाओ खाओ, कोई तंग नहीं करेगा आपको। खाओ खाओ करो एंजॉय। सही है ठीक है। अंश कैमरा तुम बाहर लेके जा रहे, डिस्टर्ब कर रहे हो। उसको है ना भी पता लग जाता है कैमरे। ये वो देखे वो अंदर गई पूरा, उसने उसको खाया सुइयों को। वो एक पकड़ता है चूस के अंदर ले लेता सिप करता है। पानी पीने लगा। पानी पीना? गिरा देना इसने गिलास। पानी? अच्छा इतनी जान नहीं है। ढक्कन पानी पीना है, पानी करो ना। ढक्कन में जाला हो। नहीं वो पी रहा है। अंश वो वीडियो देखने से आगे करो। पियो ना तंग कर, इससे बोलने लग जाना। पानी पियो पानी। अच्छा पानी पी लो। नहीं अच्छा बहुत प्यारे लग रहे हो। ये ढक्कन वो में पिलाओ। पानी मांग रहा है अंश करो। ढक्कन में पानी ले आओ। चून साफ कर लिए। पानी पानी नहीं, मुझे लगता है उससे चून साफ करना चाह रहा है। चून नहीं, वो देखो ड्रामे कर रहा है बस। ये पी लिया। आहा मजा। इतना सा पानी कतरू को। हाँ तो कतरू ही पीना।